दोस्तों अगर आप नया कंप्रेसर डालते हो तो भाई सिस्टम को क्या है कि एक बार ज़रूर फ्लश कर लो, क्योंकि क्या है कि हम यहाँ पे नया कंप्रेसर हमने डाला है और आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जब हम फ्लश कर रहे हैं तो भाई बहुत ज़्यादा गंदगी निकल रहा है। तो आपको क्या करना है, जब भी इस कंप्रेसर को लगाएं तो फ्लश ज़रूर कर लें, क्योंकि जो पुराने कंप्रेसर लगे होते हैं उसके अंदर जो ऑयल होता है वो काला हो जाता है, जिससे क्या होता है कंडेंसर और कूलिंग कॉइल में जम जाता है। आप या तो नाइट्रोजन से फ्लश करें या फिर आप अगर नाइट्रोजन नहीं होता है तो फिर आप बाहर की जो एयर होती है उससे भी फ्लश कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब फॉलो करना, और यूट्यूब पे हम बहुत सारी वीडियो हमने डाल रखे हैं तो आप उसको पूरा वीडियो जाके वहाँ भी देख सकते हैं प्लीज़।